الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر کمل کیسر اور پروگرام زندگی جو مسکرائے. ناظرین, جب ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اور انسانی مزاج کو بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں, نشیب و فراز آ رہے ہوتے ہیں, وہاں پر دو چیزیں ہمارے راستے میں آڑے آ سکتی ہیں. ایک ہمارا اپنا نفس اور ایک وہ شیطان جو ہمیں بہت سے وسوسے دیتا ہے. اور کبھی کبھی یہ دونوں چیزیں اس طرح ہمارے اوپر حاوی آ جاتی ہیں کہ ہم ایسے فیصلے کرنا شروع کر دیتے ہیں جو بہت خطرناک ہوتے ہیں. اور ان میں سے ایک خطرناک فیصلہ طلاق کا ہے, جس میں ہم وہ زندگی, وہ اکائی جس کو بہترین طور پہ چلنا چاہیے, اس کے ہی دھجیاں اڑا دیتے ہیں. تو آج ہم اس پہ بات کریں گے, اور میرے ساتھ موجود ہیں معروف اختر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. معروف, آج میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھتی ہوں اور پھر یہیں سے ہم بات شروع کریں گے کہ آج ہم کس ٹاپک پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس عورت نے اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق مانگی, اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے. تو یعنی کہ یہ طلاق کا معاملہ یہ ایسا معاملہ ہے جو کہ ناپسندیدہ ہے, لیکن اس کی گنجائش ہمارے دین میں ملتی ہے کہ ایک عورت اگر کسی مشکل میں ہے یا ایک مرد کسی مشکل میں ہے تو وہ اس راستے کی طرف جا سکتا ہے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں آج کل کی سوسائٹی میں, یعنی آپ کسی سے بات کریں, شادی ہوئی نہیں اور ساتھ ہی یہ مسائل سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں. کیا یہ ہماری فیلنگ ہے کہ اب طلاق زیادہ ہو رہی ہے یا یہ واقعی بڑھ گئی ہے؟ نہیں, یہ فیلنگ نہیں ہے, طلاق واقعی میں زیادہ ہو رہی ہے, ہر جگہ زیادہ ہو رہی ہے. پہلے ہمارا خیال تھا شاید مسلم ممالک میں نہیں ہو رہی, جیسے یہ پاکستان, طلاق کا ریشو بڑھ چکا ہے. اچھا, میرا خیال ہے اس لیے اس کا ریشو بڑھ چکا ہے کہ لوگوں میں صبر, تحمل اور ٹالرنس ختم ہو گئی ہے. اور ایک چیز ہوتی ہے کمٹمنٹ. جب ایک عورت اور ایک مرد شادی کرتے ہیں تو وہ یہ سوچ کے کرتے ہیں کہ ہاں, اب یہ شادی ہم نے ہر حال میں بنا کے رکھنی ہے. جیسے آج کل کی بچیوں کو یا بچوں کو بتاؤ کہ ہمارے ماں باپ جب ہمیں رخصت کرتے تھے, مطلب اگر نہیں بھی بولتے تھے تو سٹائل یہ ہوتا تھا کہ بیٹا اب اس گھر سے تمہارا جنازہ ہی آئے. تو آج کل کے بچے فوراً کہتے ہیں کہ ہاؤ کڈ یو ٹالریٹ دیٹ, آپ نے یہ بات سنی کیسے, ہم تو کبھی بھی ایسے نہیں سوچیں گے. تو وہی بات ہے کہ ہمیں مائنڈ سیٹ دیا جاتا تھا کہ بس اب اسی کے ساتھ کمٹمنٹ ہے آپ کی, یہاں آپ جا رہے ہیں. لیکن آج کل یہ کمٹمنٹ لیول نہیں دیا جاتا. ہم میاں بیوی کے رشتے کو اتنا الگ سے کر کے کیوں دیکھ لیتے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ بہن بھائی کا رشتہ دیکھیں, اس میں تو ہم کبھی نہیں سوچتے کہ ہم یہ رشتہ چھوڑ دیں گے. اگر کبھی چھوڑنا پڑتا ہے تو بہت ہی کوئی انتہا ہے اور بہت ہی آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے, یا بہت ہی, تو آپ پھر ڈسٹینس کر لیتے ہیں. اور ڈسٹینس کرنے کے بعد دوبارہ دوستی, پھر دوبارہ ظاہر آپ کا تہ رحمی تو کر ہی نہیں سکتے, اس میں تو اجازت ہی نہیں ہے. تین دن کے بعد تو آپ کو کرنی ہے بات. تو یہ والا میاں بیوی کا جو رشتہ ہے, اس میں ہم کیوں اتنی جلدی کنکلوڈ کر لیتے ہیں کہ بس بات نہیں بنی اور بس میں شادی میں, امی مجھے یہ شادی نہیں رکھ. اچھا, پھر یہ کہ ایک اور بھی تو مزاج پیدا ہو چکا ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ اچھا منگنی کر لیتے ہیں, منگنی کے بعد تھوڑا سا ایسس کر لیتے ہیں لوگ کیسے ہیں, لیکن منگنی توڑنے کو بھی ایک بہت مشکل چیز سمجھا جاتا تھا. یعنی ہم جب سوسائٹی میں نکلتے تھے, اگر کسی لڑکی یا لڑکے کی منگنی ہو کے ٹوٹی ہے تو ہم کہتے تھے کوئی مسئلہ ہے. لیکن اب منگنی کیا, اب تو لوگ نکاح کر کے بھی کہتے ہیں کہ آپس میں دیکھ لو, اگر ٹھیک ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم طلاق دلوا لیں گے. اور اب تو شادی کرنے کے بعد بھی فوراً کہہ دیا جاتا ہے کہ کچھ عرصہ بچے مت پیدا کرنا, اپنی فیملی کو نہ بڑھانا, اسیس کر لو کہ دوسرا پارٹنر اچھا ہے کہ نہیں, نہیں ہے تو کوئی بات نہیں. بالکل, اس مزاج کو بھی تو ٹھیک کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بالکل ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, یہ جو شادی ہے یہ ایک کمٹمنٹ ہے, اور اس کو قائم رکھنے کے لیے بہت کام کرنا پڑتا ہے. شادی نہیں ہے کہ بس وہ ہلا گلا ہو گیا اور شادی ہو گئی اور سب اچھا اچھا ہے. یہ ایک بڑی اسٹرانگ کمٹمنٹ ہے, اور جس کو کمٹمنٹ رکھنے کے لیے بہت کام کرنا پڑتا ہے. یہ نہیں منگنی, اب تو منگنی ٹرائل بیسس پہ ہو گئی ہیں کہ منگنی کر لو, کمپیٹیبل نہیں ہے چھوڑ دو. کمپیٹیبل کوئی کسی کا نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے. میرے تھاٹ پروسیس بالکل الگ ہوں گے, اس کی سوچ بالکل الگ ہوگی. آپ نے ساتھ رہ کے کمپیٹیبلٹی بنانی پڑتی ہے. کہتے ہیں نا, میری ایک سوچ ہے, آپ کتنا ہی آپ کا کف ہو, سوچیں آپ کی الگ ہوتی ہیں. تو
फिर मिल के दोनों चल के एक पॉइंट पे आते हैं कि हाँ ये मैं करती हूँ, ये तुम करते हो या आप करते हैं, हम अब ये करेंगे, ये भी सही है, लेकिन हम दोनों को इसमें आसानी होगी। लेकिन हमारे यहाँ तो ये नहीं होता, हमारे तो ये होता है कि जब हम करीब आते हैं हम ना एक दूसरे की वो नेगेटिव्स को पिक करते हैं, आर्ग्यू करते रहते हैं, तुमने ये क्यों किया, उसने ये क्यों किया, मेरे तो घर में ये होता था और हम तो ऐसे रहते थे। तो ये भी तो यानी कि जैसे टॉलरेंस कम होती जाती है, आर्ग्यू ज़्यादा लोग करते जाते हैं, इससे भी तो मसला ये बढ़ता है। बिल्कुल बढ़ता है। असल में दो चीज़ें हैं यहाँ पे, एक तो आर्ग्यूमेंट और एक क्रिटिसिज्म। बचपन से एक ऐसा माहौल मिला है हम सबको कि इसमें एक दूसरे पे तनकीद बहुत ज़्यादा की जाती है, बल्कि कहते हैं ये तनकीद बराए इसलाह कहते हैं, ठीक है, तनकीद बराए इसलाह कोई टर्म नहीं है, तनकीद तनकीद है और तनकीद से तकलीफ होती है, तो तनकीद का कोई रो। अब जब हम इतनी तनकीद हम पर होती है तो हमने आदत हमारे अंदर डेवलप हो गई है कि किसी की कोई बात जरा सी बजाय इसके कि हम उसे अलग ले जाके उसे सॉर्ट आउट करें, मसला हल करें, ठीक है। अच्छा, कंपैटिबिलिटी आपने बनानी पड़ती है, कोई कंपैटिबल नहीं आता, ठीक है, लेकिन जब वो तनकीद का आंसर आ जाता है तो फिर क्या कंपैटिबिलिटी बनेगी। अच्छा, आर्ग्यूमेंट पर भी मैं बहुत अच्छा, मुझे मैंने इसमें बहुत स्टडी की है, चूँकि मेरा अपना बेटा ही बहुत आर्ग्यूमेंट्स करता है तो मैंने देखा कैसे इसको हैंडल करना है। देखिए, आर्ग्यूमेंट्स की ये है कि मेरा एक आर्ग्यूमेंट है, मैं एक बात कह रही हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए, और एक आर्ग्यूमेंट आपका है, पहले तो ये देखना है कि दोनों के आर्ग्यूमेंट में से सही किसका है। ठीक है, ज्यादातर दोनों के सही होते हैं। हाँ जी, मुझे आपका गलत लग रहा है, पर्सपेक्टिव से बता रहा है, दूसरा अपने पर्सपेक्टिव से बता रहा है, जैसे उसकी ब्रॉट अप हुई है, जिस तरह से वो पला बड़ा है उसका वो जहन बन गया। लेकिन आर्ग्यूमेंट में ये है कि ये नहीं देखना चाहिए कि मुझे विन करना है। कहते हैं ना, आर्ग्यूमेंट हार जाओ तो तुम जीत गए। हाँ, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। यानी आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता दें लेकिन आप दूसरे की बात मान लें। वो इसको वो कहते हैं कि लूज अ बैटल टू विन अ वॉर। बिल्कुल बिल्कुल, कि आपने एक छोटी छोटी बातों को छोड़ दिया और बड़ी चीज़ें जो है अपने सामने रखी। अच्छा, एक और बड़ा सीरियस मसला भी होता है कभी कभी जो कि हमें डिवोर्स की तरफ लेके जाता है, और वो होता है कि किसी इंसान का किरदार ही अच्छा ना हो। क्योंकि बहुत से आजकल हम मामलात ऐसे देख रहे हैं लोगों में, दीन से जब दूरी आती जा रही है तो शराब है, वुमेनाइजिंग है, हराम एक्टिविटीज़ हैं, कुछ लोग जो है ये जुए में चले जाते हैं और गैम्बलिंग होती है। अब एक औरत किसी ऐसे मर्द के साथ कैसे रह सकती है, उसके लिए तो कितना मसला हो जाता है। देखिए, सबसे पहले वही बात कि कमिटमेंट, ठीक है, हमने एक लाइफ लॉन्ग कमिटमेंट की है कि हम दोनों साथ रहेंगे, ठीक है। दिमाग में ये पहले नहीं आना चाहिए कि अब इसने शराब पीनी शुरू कर दी है या ये शराबी है, अब मैं इसको छोड़ दूँ, ठीक है। अगर मेरा कोई रिश्तेदार है या मेरा कोई फ्रेंड है, अगर वो इस चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाता है तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि वो उसमें से बाहर निकले, और उसमें साल हर साल का साल भी लगेंगे, 5 साल भी लगेंगे, 10 साल भी लगेंगे, ठीक है। अगर ठीक हो जाए तो, कहते हैं ना, शाम को अगर घर आ जाए तो फिर उसको फौरन उसको माफ़ कर दो, ठीक है। ये है कि भाई आप उस पर काम करें, लेकिन हर एक की थोड़ी सी, मैंने देखा, सिचुएशन अलग से होती है। जैसे मैं आपको एक मिसाल देती हूँ, मेरे पास एक क्लाइंट आई थी, उनका ये था कि वो पूरी उन्होंने 20 साल अपनी शादी बनाने की कोशिश की, लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि उनका बेटा भी वही चीज़ें कर रहा है, तो फिर उसने फैसला किया, किसी स्कॉलर से ज़ाहिर मशवरा किया कि मैं अब ये नहीं कर सकती कि मेरे बच्चों पे इसका असर पड़ रहा है, मेरे बच्चों से फिर क्या नस्ल निकलेगी, क्या मुसलमान की क्या नस्ल। तो ये सब केस टू केस, जैसे वही आपने ये केस बताया, तो मेरे सामने एक केस ऐसा था कि एक मर्द था, उसमें इसी तरह की बहुत सी बुरी आदत थी, और उनकी जो बीवी थी उन्होंने क्या किया कि बहुत से असरात को अपने बच्चों तक नहीं जाने दिया, अपने शौहर को भी कहा कि जो कुछ करना है बाहर करो, बच्चों को ये लगे कि बस तुम ऑफिस में गए और वहाँ पे ये बात हो रही है, बच्चों को बेशक फीलिंग भी होगी, लेकिन माँ ने बहुत स्टेबिलिटी के साथ बच्चों को वालिद की इज्जत भी सिखाई, माशरे के सामने भी इज्जत रखी अपनी जहाँ तक कर सकती थी, और उनके बच्चे बड़े वेल ग्रूम्ड हैं, और वो बड़े होके भी कहते हैं कि अब हमें पता चला कि हमारे वालिद ये करते थे, लेकिन हम अपनी वालदा की इसलिए बहुत इज्जत करते हैं कि उनके अंदर इतना ठहराव था कि उन्होंने हमारे एक वक्त आने तक हमारे वालिद का भी दिल जीत लिया और हमारी भी तरबियत सही की। तो यानी कि हम किसी की एकदम बात सुन के फ्लेयर अप होके फौरन कोई बात ना करते उनके साथ, फॉरन डिसीजन तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और एक मैं और आपको बताती हूँ, एक और वाकया भी मेरे जहन में आया कि एक मियाँ बीवी का डिस्प्यूट था, अब्यूज़र था मियाँ, उसको इमोशनली बहुत अब्यूज़ करता था, वही था कि कोई इसकी बात नहीं समझता था, उसको जुल्म करता था, ज्यादती करता था, ताने तान जो भी इमोशनल अब्यूज़ में आता है।
अब उसके पास ये उसने उसको शुरू में तो 5-6 सालों से कुछ पता ही नहीं चला ना, वो यही सोचती रही मैंने क्या किया मैंने क्या किया, वो लव यू हेट यू वाला रिलेशनशिप होता है ना, अब तो बहुत अच्छी हो गई अब तुम बहुत बुरी हो गई है। 5 साल के बाद उसको समझ में आया कि ये हो क्या रहा है, सब ने मशवरा दिया कि नहीं बस तुम इसको छोड़ दो ये तो नहीं बदलेगा। उसने क्या किया, उसने इस अब्यूज़ के ऊपर 10 में बिल्कुल एग्जैजरेट नहीं करी 10 बुक्स पढ़ी। अच्छा, कि इस पर्सनैलिटी अब्यूसिव पर्सनैलिटी वालों को बीवियां कैसे हैंडल कर सकती हैं और उसने उससे कैसे मोहब्बत कर सकती हैं, तो उसने वो करके अपना रिसर्च करके उसने अपने और मियां के ताल्लुकात बेहतर कर लिए। यानी एक मसला अगर आपकी जिंदगी में है तो छलांग ना लगाएं उसमें से बाहर, उसको पहले समझें। अच्छा, हमारा वेस्ट ना एक और चीज़ पे भी बहुत बात करता है कि जी अगर आपकी अर्ली मैरिज हो गई तो फिर आपके डिवोर्स रेट ज़्यादा होगा और जी आप फिर हैंडल नहीं कर सकेंगे, जबकि हम देखते हैं कि हमारा दीन तो कहता है कि बलूगत की तरफ कोई है और उसके अंदर रुश्त भी है अकल समझ भी है तो उनकी शादी कर दो और वो आधा दीन मुकम्मल हो जाएगा। तो कई बच्चे इससे भी परेशान होते हैं, कहते हैं हमने इसलिए नहीं शादी करनी, ये देखें एक वेस्टर्न फिगर हमारे पास है। उनको भी तो समझाने की ज़रूरत है कि किन चीज़ों पे काम करना है आपने। देखिए, जब पेरेंट्स की क्या रिस्पांसिबिलिटी है कि अपने बच्चे को तरबियत करना, ठीक है, और एक दूसरे में जिस वक्त याद नहीं आ रहा उनकी शादी करना, अर्ली शादी करना, ठीक है। जब मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उसकी अर्ली शादी करूँगी तो वो उस वक्त उसकी नौकरी नहीं होगी, 17, 18, 19, 20, 21 साल उस वक्त बच्चा पढ़ाई के उसमें होता है, तो अर्ली शादी करके फिर हमको उसे फैसिलिटेट करना, सपोर्ट स्ट्रक्चर पूरा देना, यही तो है यही तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसकी शादी, हम जैसे वेट करते हैं कि भाई जब उसकी नौकरी हो जाएगी वो 25 का हो जाएगा अपने पाँव पे, तो शादी हमारी जिम्मेदारी है तो हम उसको फैसिलिटेट करेंगे, तो जब अपने पाँव पे खड़ा हो जाएगा तो दोनों गुना से भी बच जाएंगे दोनों। कोई ऐसी अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन भी होती है, ऐसी हमने कहानियां घड़ी होती हैं अपने दिमाग में कि पता नहीं मुझे क्या कुछ मिलेगा शादी के बाद, वो भी तो मसाइल पैदा कर देते हैं। मतलब यहाँ भी बिल्कुल आप सही कह रही हैं, इसका भी हाल अर्ली शादी है। अच्छा, इसका भी हाल जल्दी शादी है, क्योंकि मैंने ये बहुत देखा है कि जो लड़कियों की यंग शादियां हो जाती हैं उनकी एक्सपेक्टेशन अभी एक्सपेक्टेशंस कुछ भी नहीं होती हैं, ठीक है, और जब तक उनकी एक्सपेक्टेशंस बनती हैं उस वक्त तक लड़का कुछ बन जाता है, ठीक है, तो उनकी सिंपल सी होती है, ज्यादा उनको बाहर ले जाके आइसक्रीम खिला दो वो खुश है, उन्हें कोई चीज छोटा सा जूता ही शॉपिंग करवा दो वो खुश है, क्योंकि उनकी अभी जिंदगी स्टार्ट हुई होती है, उन्हें कंपेनियन भी साथ में मिला हुआ होता है, तो यंग एज में एडजस्ट होना बहुत आसान है। ठीक है, अच्छा ये भी तो होता है ना तलाक में एक और फैक्टर जो मैं देखती हूँ कि आपस में ना जैसे हकूक व फराइज की वो जंग जो चलती है कि कोई भी अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए तैयार नहीं है, इक्वालिटी हम सब बराबर हैं और हम बराबर मिलके काम करेंगे, उसमें फिर वो कहते हैं तुम ये करो, कहते हैं तुम ये करो, आंखों में आंखें डाल के एक दूसरे से बात करना कि ये मसला हल हो जाए, मसला तो नहीं फिर इससे हल होता, मसला इससे हल नहीं होता। देखिए, इक्वल होना, इंसान एक दूसरे की, हम बीवी का अलग रोल है, मियाँ का अलग रोल है, ठीक है, बीवी की अलग ज़रूरत है। मैंने तो अब ये लफ्ज़ ही कहना छोड़ दिया है कि राइट और रिस्पांसिबिलिटी। अच्छा। इसके जहाँ ये लफ्ज़ आता है लोग एकदम से जो है आंखें फट जाती हैं और हाँ मेरा ये राइट है और मुझे ये मिलना चाहिए। अब मैं कहती हूँ नीड्स हैं। अच्छा। मियाँ की नीड्स हैं, औरतों की नीड्स हैं। मियाँ की नीड्स ये हैं कि उसको बीवी जो है वो ये नीड है उसकी कि बीवी उसकी उससे बातें करे, उसकी तारीफ करे, उसका ख्याल रखे, उसको हर तरीके से प्लीज करने की कोशिश करे, ठीक है। और बीवी की नीड ये है कि मर्द उसको टाइम दे, उसे बातचीत करे, उसे अफेक्शन शो करे, उसको फाइनेंशियली सपोर्ट, उसको कोई सपोर्ट मिले। और मर्द की नीड ये है कि वो सपोर्ट करे फाइनेंशियली, उसको तब सेटिस्फेक्शन मिलती है जब उसकी नीड पूरी होती है। तो अगर हम एक दूसरे की नीड्स को समझ लें, ज़रूरतें को समझ लें, तो फिर ये वाले मसाइल जो हैं, मेरा ख्याल ये मसाइल तब होते हैं जब हम अपनी नीड्स को आइडेंटिफाई करते हैं दुनिया से, लेफ्ट राइट लोग क्या कह रहे हैं, वेस्ट क्या कह रहा है, ये एनजीओ क्या कह रही है, ये ऑर्गेनाइजेशन क्या कह रही है। अगर हम अपने दीन को पढ़ लें, समझ लें, तो हमारे अंदर वैसे ही वो आना शुरू हो जाता है माइंडसेट। बिल्कुल, ये भी तो फैक्टर है ना कि हम अपने बच्चों की शादी के लिए यानी मिठाइयाँ बट रही हैं, खुशियाँ हैं, एक डिज़ाइनर से कपड़े बन रहे हैं, बाकी काम हो रहे हैं, लेकिन उनको ये नहीं बताया जा रहा कि बेटा जी आपने अब शादीशुदा ज़िंदगी शुरू करनी है तो आपके अंदर क्या मिजाज होना चाहिए, क्या क्या काम आपने करने हैं। बिल्कुल, ये तो प्री ट्रेनिंग है शादी से पहले। मैं इस पर मैं स्टडीज़ पढ़ रही थी कि जो शादियाँ सिंपल होती हैं वो शादियाँ उनका ब्रेकअप कम होता है। हाँ जी बिल्कुल। और जो शादियाँ बहुत फैंसी होती हैं जिन पर बहुत खर्चा होता है उनका ज्यादा ब्रेकअप, हम देखते भी हैं हमारे इर्द गिर्द, जिस शादी को हम कहते हैं इतनी चाह से इन्होंने शादी की और इतना उन्होंने खर्चा किया और देखो एक साल भी नहीं चली, चंद माह भी नहीं चली, बिल्कुल फोकस नहीं ना रहा जहाँ पे फोकस होना चाहिए था। पता नहीं है मियाँ बीवी के मकसद शादी का क्या। ऐसे दूसरी चीज इसके रीजन वो ये बताते हैं कि शादी पे इतना खर्चा हो जाता है कि शादी के 4-5 साल तक
कोई वो खर्चा कर्ज वो उतारते बिल्कुल कर्ज उतारते हैं। यहाँ पे भी बहुत से ऐसे केसेस मिलते हैं कि बाद में फिर सास ससुर बच्चों के आगे रख देते हैं कि तुम दोनों या तो कमाओ और कुछ कुछ भी करो, लेकिन अब हमने इतना कर्ज लिया था इसको पूरा करो ना। यानी तलाक से अपने आप को बचाने के लिए इतनी कोशिश करनी चाहिए और शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए भी। एक मैं हदीस पढ़ी थी आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्लीस का तख्त पानी पर है, वहाँ से वो अपने लश्कर दुनिया में फसाद बरपा करने के लिए भेजता है। इब्लीस को सबसे ज़्यादा महबूब वो शैतान होता है जो सबसे ज़्यादा फितना बरपा करे। तो एक आकर कहता है मैंने फ़लाँ फ़लाँ कारनामा सर अंजाम दिया है। इब्लीस कहता है तूने कुछ भी नहीं किया। फिर दूसरा शैतान आता है वो कहता है मैं फ़लाँ मियाँ बीवी के पीछे पड़ा रहा, हत्ता के दोनों में अलहदगी करवा दी। इब्लीस इसे अपने पास तख्त पर बिठा लेता है और कहता है तूने खूब किया। यानी आप देखिए ना कि इसमें आया भी क्या है कि वो पीछे लगा रहता है, कॉन्टिन्यूस उनके पीछे वसवसे डालता है, उनकी खराबियां करवाता है, उनके दरमियान दूरी डालता है। और हमारे जैसे लोग अगर ये हदीस पढ़ भी लें तो हम सिर्फ बंदिश पे जाते हैं, फिर हम किसी हराम काम में चले जाते हैं कि किस जो नजूमी के पास या बंदिश तोड़ने वाले के पास जाएं। हम ये नहीं देखते कि बंदिशें हम खुद लगाते हैं, ना हिफाजत की दुआएं पढ़ते हैं, ना वो प्रोटेक्शन लेते हैं, ना कुरान और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, तो फिर ये सारे मसले तो हमारे पास ज्यादा होंगे। बिल्कुल ये मसले ज्यादा होंगे, बल्कि पूरा जो हमारा एनवायरनमेंट होता है, जो पूरा माशरा है, उसका काम ही यही है कि मियाँ बीवी के ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए सब साइड का एक सब उसको। यानी अगर आपके सामने कोई बहुत ऐसी मुश्किल सिचुएशन भी बताता है तो ये ना कि तुम कैसे रह रही हो या कैसे रह रहे हो, छोड़ दो उसको, नहीं, उनको कोशिश करें कि वो जितने कोशिश के साथ उसको निभा सकते हैं निभाएं। बच्चे बच्चे तो बहुत सफर करते हैं, बच्चे अगर रिलेशनशिप में आप साथ हैं और फिर भी झगड़े हैं शदीद, उस वक्त भी बच्चे सफ़र करते हैं। और अगर आपका रिलेशनशिप ख़त्म हो गया और बच्चे आप माँ बच्चे लेके या बाप बच्चे लेके चले गए, उस वक्त भी सफ़र करते हैं। क्योंकि मैंने तो यहाँ देखा है कि हमारे लोगों में क्योंकि टॉलरेंस नहीं है ना, और जब वो फिर अलग होते भी हैं ना तो वो बच्चों को भी खींचातानी लगी रहती है। बिल्कुल, तो उनके लिए भी कितनी इनसिक्योरिटी आ जाती है कि कभी अम्मा बुला रही, कभी अब्बा बुला रहे हैं। अम्मा को मिलने गए तो अब्बा ने बातें 10 सुनाई, और अब्बा के पास गए उनके साथ खुश हो रहे हैं तो अम्मा कुछ कह रही हैं। मुझे एक दफ़ा एक मदर थी यंग, उनका इसी तरह बहुत झगड़ा चल रहा था और उनकी एक बच्ची थी तो काफ़ी परेशान थी। उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं क्या करूं, मैं अपनी बच्ची को क्या बताऊं। तो मैंने उनको कहा कि देखो बेट, तुम्हारा झगड़ा तुम्हारे हस्बैंड से है, ठीक है, लेकिन इस बच्ची के लिए तो वो बाप है ना, तो यू कैन नॉट टेक अवे जो उसकी एक नीड है कि मैं अपने बाप के साथ जाऊँ बात करूँ। और ये ज्यादती होगी कि तुम अपने शौहर के उसके सामने, उसके बाप की यानी कि बुराई जो है ना उसके सामने करो ना। ये बात बहुत अच्छा पॉइंट है और ये पॉइंट मैं हर एक को बताती हूँ कि मेरा मेरे हस्बैंड के साथ झगड़ा है, ठीक है, मेरे बच्चों के तो वो बाप हैं, बाप की रजा, खुदा की रजा, बाप से आगे आगे मत चलो, ये सारी कितनी इम्पोर्टेंस है बाप की। तो मैं मुझे ठीक है, ये कभी होता है कि वालिद कुछ गलत बात कर रहे हैं तो आप उसको फैक्ट कोट कर सकते हैं कि हाँ, अगर आप फ़र्ज़ करें उसने देखा कि वो बीवी को मार रहे हैं तो आप कह सकते हैं हाँ बेटा अब्बू तो अच्छे हैं लेकिन ये गलत हो गया। ये भी कभी करना पड़ता है, ये तरबियत भी बच्चों को ये चीज़ें दुनिया सिखानी पड़ती है ना, रियलिटी सिखानी पड़ती है। तो इसलिए है कि बुराई करने से बच्चे का सेल्फ इस्टीम बहुत लो होता है, उसको बहुत तकलीफ होती है। फिर आप देखें कि जब वो सोसाइटी में ऐसे बच्चे जाते हैं ना, एक तो ये कि वो घर में ये चीज़ें देख रहे हैं, और अगर वालदैन में डिवोर्स हो चुकी है तो उनको ये बताना कितना मुश्किल लगता है। यानी कि अक्सर मैं देखती हूँ जो सिंगल पेरेंट्स होते हैं तो वो इस बात पे परेशान हो के आके कहते हैं कि आप कोई इस तरीके से हैंडल करें कि हमारे बच्चे कहते हैं कि अगर कहीं पे पेरेंट्स दोनों को बुलाया गया है तो अगर सिर्फ हमारी अम्मी आ रही हैं, हमारे अब्बू आ रहे हैं, हमारे लिए शर्मिंदगी है, हमें समझ नहीं आ रही हम अपने दोस्तों के सामने, साथियों के सामने कैसे इस चीज़ को एक्सप्लेन करें, कैसे लेके चलें। बिल्कुल, बच्चे के सामने से आप समझें आपने ज़मीन हटा दी, अब उसके पास खड़ा वो माँ बाप उसका ज़मीन होते हैं, उसकी सपोर्ट होते हैं, तो उसके आगे से आपने ज़मीन, कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो ज़मीन तो हट गई ना, दूर हो गए दोनों। तो अब आप उस बच्चे का देखें जिसके पाँव के नीचे ज़मीन ही नहीं है, वो किस उससे गुजरता होगा। और उसके ऊपर बहुत स्टडीज़ हैं, बचपन में जो आते हैं जिनकी इमोशनल प्रॉब्लम्स होती हैं, डिप्रेशन होती हैं, वो ये होता है कि बचपन में माँ बाप में कॉन्फ्लिक्ट था, ये माँ बाप अलग हो गए थे, उससे डिप्रेशन बड़ी बड़ी बीमारियाँ डेवलप हो जाती हैं। ठीक है, अच्छा, अब हम अगर थोड़ा सा तलाक अगर किसी वजह से हो भी गई और एक सिंगल पेरेंट है
और जो कि अपने बच्चे को लेके चल रहा है। पहले तो हम ये बात करें कि एक सिंगल पेरेंट होने से क्या आपके स्ट्रेस कम हो जाते हैं, यानी कि आपने, क्योंकि लोग कहते हैं ना अभी इस तलाक, यानी इस शौहर से या इस बीवी से तो जान छुड़ाऊं, इस मसले से तो इसने मुझे, मेरे दिमाग को बिल्कुल ही माउफ किया हुआ है, यहाँ से तो निकलूं, लेकिन अब आप सिंगल हो गए, तलाक हो गई, मसले कम हो जाते हैं। देखें ये एक रियलिटी है कि मेरी शादी भी डिफ़िकल्ट है, ठीक है, अगर मैं शादी ख़त्म करके एक दूसरी सिंगल मदर का रोल, तो मेरी वो भी डिफ़िकल्ट है, ठीक है। अब आप अगर मर्द भी अकेला है उसके लिए, हाँ उसके लिए कि मेरा अलग रहना भी डिफ़िकल्ट है, भी मेरी मुश्किलें होंगी और साथ रहने में भी मुश्किलें होंगी। अब ये फैसला आपको करना है कि आप कौन सी मुश्किलें बर्दाश्त कर सकते हैं। अब उसमें ये देखना है मेरे बच्चों के लिए क्या सही है, क्या बच्चों को घर का माहौल मिलेगा, क्या बच्चों को बाप मिलेगा, आगे जाके बहुत असरात होते हैं। ये नहीं कि आपने बच्चा शादी ख़त्म कर दी, दूसरी शादी कर ली तो अब मसाइल हल हो गए, मसाइल नहीं हल होते। कई लोग कहते हैं बस मैंने अब शादी नहीं कर ली, शादी तो मुसीबत थी, मैं अकेली ही रह लूँगी, मैं अकेला रह लूँगा, लेकिन हम जिसे कहते हैं लार्जर पिक्चर नहीं देखते, हम शायद माइक्रोस्कोप के नीचे रख के उसको, एक कीड़े को देख रहे हैं और उस कीड़े के पीछे ही लगे हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये किधर है हमारे कमरे में ना या घर में ना, तो कैसे कैसे स्ट्रेस होते हैं देखें है। सबसे पहले तो फाइनेंशियल स्ट्रेस होता है, ये एक हकीकत है। आजकल किसके पास है कि आपको फाइनेंशियली इस तरह सपोर्ट करे, सबसे पहले। और मैंने देखा है कि कई दफा जब लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है तो हमारे घर के जैसे होते हैं ना कुछ मर्द हजरा, जैसे मैके में भाई है बाप है, वो कहते हैं कोई बात नहीं आ जाओ, अगर वो अफोर्डिंग है तो वो कहते हैं आ जाओ ना अगर तुम्हें इतनी मुश्किल है, लेकिन कुछ अरसे बाद वही तंग आ जाते हैं। जाहिर है, और जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते वो नजरें चुराते हैं, वो कहते हैं कि बच्चे हम तो, कौन तुम्हारा खर्चा उठाएगा सारा जो है। बिल्कुल, सिक्योरिटी के इश्यूज होते हैं, अकेली औरत कैसे रह सकती है, और ये हम कहते हैं ना कि दूसरी शादी कर लेगी। दूसरी शादी करना कोई इतना आसान नहीं है कि आपने उस पर बटन दबाया और आपके प्रेजेंट हो गया और आपका रिश्ते की लाइन आ गई। दूसरी शादी भी एक पूरा प्रोजेक्ट है जिसमें जाना आसान नहीं है, तो औरत अकेली हो जाती है, डिप्रेस हो जाती है, उसके बच्चे सफ़र करते हैं, उसकी जॉब उसकी सफ़र करती है, कितनी एजुकेटेड है कितनी एजुकेटेड नहीं है, वो जॉब पे जा रही है तो बच्चों को क्या करेगी उसके साथ, वो नहीं है। मेरा ये ख्याल है कि शादी को बनाने की तरफ जरा ज़्यादा तवज्जो दे। अच्छा, इवन मर्दों का मैंने देखा है कि ठीक है हम कहते हैं जी उसको तो जो यंग से यंग लड़की मिल जाएगी दोबारा शादी के लिए, आजकल रिश्तों का ऐसा है और वो बड़ा जी वो वेल सेटल्ड है जो भी है, लेकिन मैंने देखा है कि अगर मर्द भी तलाक के अमल से गुजरता है उसके लिए भी बहुत ज्यादा इमोशनल ट्रॉमा होता है। अपने बच्चों को मिस करता है, इसके साथ साथ क्या आता है वो कई दफा सिर्फ दोस्तियों में चला जाता है, वो कहता है मैंने अब शादी नहीं करनी, वो गैम्बलिंग में चला जाता है, वो अपना पैसा गलत हराम कामों को लुटाने में चला जाता है, घर से सारा सारा दिन बाहर रहता है, तो माँ बाप के लिए भी एक बहुत बड़ा अलमिया बन जाता है कि हमारा बच्चा जो है वो अब इस किस्म की एक ज़िंदगी गुजार रहा है जो कि खुशियों वाली नहीं है। ओके, देखिए ये जो शादी होती है जो मर्द औरत से, उस मर्द की नीड होती है फैमिली की, फैमिली हो, वो ये नहीं होगा कि अब मेरी बीवी खूबसूरत है तो मुझे अच्छी नहीं लग रही है, उसको अपनी बीवी अच्छी लगती है, ठीक है, वो ऐड करेगी, उसके लिए तैयार होगी, उसका ख्याल रखेगी, उसके साथ नाइसली वो एडेड है। तो ये इतना आसान नहीं है कि भी यंग लड़की से मैं शादी कर लिया मेरे सारे मसाइल, उसको फैमिली तो टूटना इटसेल्फ उस मर्द के लिए बहुत बड़ा ट्रामा होता है। यानी कि उनके घर वालों को भी ये नहीं सोचना चाहिए कि मर्द ही है ना क्या फर्क पड़ता है, जाती है तुम्हारी बीवी जाए नहीं, उसको भी जोड़ के रखने की कोशिश करनी चाहिए। बिल्कुल, तो इसको ऐसे सिचुएशन में फर्ज करें अगर कोई है, क्योंकि होते हैं लोग जो अब सिंगल रह जाते हैं, तो वो कैसे अपने आप को स्टेबलाइज रखें कि भाई अपने आप को भी स्टेबल रख के कोई काम कर सके, क्योंकि ये जो ज़हनी इंतशार हो जाता है ना और ज़हनी टॉर्चर जो आपके लिए होता है वो आपको कई दफ़ा फिजिकली कोई काम ही नहीं करने देता। अब आपके ऊपर जिम्मेदारियाँ भी बढ़ गई हैं क्योंकि आप सिंगल पेरेंट हैं, आपने अपने बच्चों को भी देखना है, वही बात है फाइनेंसिस सिक्योरिटी हर चीज़ को मैनेज करना है। ये सवाल जो है ना इसका जवाब है बड़ा मुश्किल, लेकिन फिर भी देने की कोशिश करती हूँ। देखिए यहाँ पे रोल आ जाता है, अगर फ़र्ज़ करें बिल्कुल बन ही नहीं रही है, कुछ कोई हल ही नहीं है और खुदा ना खास्ता तलाक हो ही जाती है, तो माशरे का, बहन उस लड़की के पेरेंट्स का, लड़के के चचा का, मामू का, भाइयों का एक रोल बहुत स्ट्रांग हो जाता है, लड़की को अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। और ये हमारे लोगों को समझना चाहिए, बिल्कुल, जो वली होते हैं उसके, जो उसके गार्डियंस हैं, अब उनको समझना चाहिए कि देखें ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि, और बाकी जो उस घर की बाकी खवातीन भी हैं उनको दिल तंग नहीं करना चाहिए कि बिल्कुल
के साथ ये मसला हो गया है तो हम उसको सपोर्ट स्ट्रक्चर प्रोवाइड करें। सपोर्ट स्ट्रक्चर, बिल्कुल सपोर्ट स्ट्रक्चर प्रोवाइड करनी चाहिए ताकि अब जो उसके मसाइल हैं वो मसाइल फिर सब मिलके, अगर मेरे किसी के साथ ये इंसिडेंट है तो मैं अपने शौहर के साथ कोऑपरेट करूँ ताकि वो उसकी बहन के साथ जो है वो कर सके, ये पूरा फिर सबका एक रोल है जो स्पेशली मर्दों को प्ले करना। और उसमें मुझे लगता है कि फिर वही बात है, खुदा खौफी के साथ अल्लाह के हुक्म के मुताबिक किया जाए। ये नहीं है कि हम सिर्फ बरादरी को दिखाने के लिए कि जी हम तो इसको सपोर्ट स्ट्रक्चर दे रहे हैं लेकिन हम एज सच कुछ भी ना करें, ना खुद से वो क्या ऐसी चीज़ें यूज़ करें जो उसको स्ट्रेस उसका कम करें। स्ट्रेस रिड्यूसिंग बहुत सारी टेक्निक्स होते हैं, सबसे पहले तो नमाज है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अल्लाह के साथ जिसका ज़्यादा कनेक्शन होता है उसका स्ट्रेस का लेवल लो हो जाता है, जाहिर है। फिर एक चीज़ जो है जिससे हमारे स्ट्रेस का कि जो होता है अल्लाह की मर्ज़ी से होता है, और जो हुआ अच्छे की नहीं हुआ और आगे भी जो होगा अल्लाह की मर्ज़ी से होगा, इससे कहते हैं बल्कि ये डिप्रेशन क्योर करने के लिए भी ये वाली जो फीलिंग्स है थॉट्स है बहुत हेल्प करती है, ये आपके स्ट्रेस को भी कंट्रोल कर लेती हैं। फिर अपने आप को बिज़ी रखना, बिज़ी रखने से भी स्ट्रेस बहुत हद तक कंट्रोल हो जाता है। फिर अगर बिल्कुल ही स्ट्रेस आउट ऑफ कंट्रोल है और बिल्कुल ही आप कुछ काम नहीं कर सके, फिर ये कि किसी प्रोफेशनल की मदद ले लें। हाँ, जज़ाकअल्लाह खैरन, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, ऐसे मराहिल जो हमारी ज़िंदगी में आते हैं जो हमारे लिए बहुत तकलीफ़ दे होते हैं, जो जिनमें हम कोई सही बात सोच नहीं पाते हैं, उसमें भी हमारे लिए हल मौजूद है। और यही हमारे दीन की खूबसूरती है कि अल्लाह सुभान व तआला कहते हैं कि आगे देखो, अपने आप को मस्बत रखो, अपनी आखिरत पे नज़र रखो। दुनिया के अगर कोई मसले आ भी गए हैं तो ये उतने बड़े मसाइल नहीं हैं जिनकी वजह से हम बिल्कुल हैंड्स अप करके बैठ जाएं। तो इस दुआ के साथ कि आपकी ज़िंदगी मुस्कुराती रहे, इंशाल्लाह अगली एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।